हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको इस वीडियो में। आप लोग देख सकते हैं ये यहाँ से पानी खोलेंगे तो ये बाहर जाएगा और ये जो वाल्व ये टंकी की तरफ गई है और इसको हम ओपन करके इसको जब बंद कर देंगे तो पानी सीधा इससे होके नीचे इसकी पाइप गई हुई है और यहाँ से ऊपर टैंक में चला जाएगा। और यही मिस्त्री ने नहीं लगाया हुआ था।